देखिए आप जैसे मशीन को चला रहे हैं, आवाज सुनिए आप खाली आवाज सुने कि आवाज कितनी कर रही है। ये मशीन की जेन्युइन नेचुरल आवाज है। ये आवाज कहाँ से आती है और इस आवाज को किस तरह से खत्म करना है, किस तरह से बंद करना है, मैं आपको बताता हूँ। सिलाई मशीन इस्तेमाल करने वाले मुझे बहुत ज्यादा कमेंट्स करते हैं, उमर भाई हमारी मशीन बहुत ज्यादा आवाजें कर रही है। अगर आप मशीन में आवाजों की वजह से परेशान है तो ये वीडियो आपके लिए। मशीन किस तरह कहाँ से आवाज करती है और उनको किस तरह से बेआवाज करना है, पूरी वीडियो देखें, 1 मिनट में आप सीख जाएंगे इंशाल्लाह। देखिए जब मशीन को चलाते हैं ना, चलते चलते ये मशीन के पुर्जे देख रहे हैं, लूजिंग कितनी आ गई है, देख रहे हैं आप, इधर देखें आप, ये देखें आप, इतनी लूजिंग आ गई। ये शटल में भी लूजिंग आ रही है इसकी वजह से, देख रहे हैं आप, इसकी वजह से मशीनें कर रही होती है आवाज़। ये देखें आप, ये लूजिंग, ये आपको फील हो रही होगी इतनी लूजिंग। ये लूजिंग किस वजह से होती है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मशीन के यहाँ पे एक शटर होता है, लोगों को पता भी नहीं होता है कि हिडन शटर होता है। यहाँ पे मशीन के हिडन पार्ट्स होते हैं, इनको आपने खोलना है, स्क्रू को हटाना है, ये शटर को हटाना है, और अब आपने देखना है इधर, ये देखें आप, ये आपको संतरी नजर आएगी मशीन की, इसको कहते हैं संतरी। ये देखें आप, दिख रही है आपको मूवमेंट नजर आ रही है, ये देखें आप, ये स्क्रू उसका देख रहे हैं आप, ये लूजिंग आ गई है, और ये देख रहे हैं ये मूवमेंट, ये देखें आप, इसकी वजह से मशीनें करती है आवाज, साउंड पैदा होता है मशीन में। इसका यहाँ पे होता है स्क्रू, यहाँ पे स्क्रू नजर आ रहा होगा आपको, ये देखें आप, ये स्क्रू है यहाँ पे। इस स्क्रू को आपने टाइट किस तरह से करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए मशीन के यहाँ ऊपर होल होता है, इस तरह आप स्क्रू ड्राइवर डालेंगे, देखिए ये संतरी का स्क्रू नजर आ रहा होगा आपको। ये संतरी का स्क्रू जो है ना, ये ढीला हो गया, ये देख रहे हैं, ये यहाँ से टाइट हो रहा है। इन स्क्रू को आपने टाइट कर देना है, यहाँ से फुल टाइट कर देना है। यहाँ पे भी ये भी स्क्रू है पीछे की तरफ भी, इसको भी आपने इधर से फुल टाइट कर देना है। ये देखिए दोनों स्क्रू आपके टाइट हो गए। देखिए जो मशीन पहले बहुत ज्यादा आवाज कर रही थी, अब उसकी आवाज बिल्कुल खत्म हो चुकी है। माइक लगाकर आपको आवाज सुनाता हूँ, ये देख लीजिए, बिल्कुल बेआवाज हो चुकी है, आवाज बिल्कुल सुन हो चुकी है। नीचे से जो आवाज आ रही थी मशीन की, वो आवाज अब बिल्कुल खत्म हो चुकी है। मशीन बिल्कुल बेआवाज हो चुकी है, देखिए आप, बिल्कुल सुन हो गई है। और हल्की फुल्की जो जेन्युइन साउंड होता है वो मशीन के अंदर रहेगा, और मशीन आपकी इस तरीके से इंशाल्लाह बिल्कुल बेआवाज हो जाएगी, अल्लाह ने चाहा तो।